नमस्कार दोस्तों, मैं हूं इंजब मामूल और टेक्निकल वर्ल्ड में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं करने वाला हूं MI VR Play 2 का एक अनबॉक्सिंग। और आप देख ही सकते हैं, ये जो है MI के जो ऑफिशियल स्टोर MI स्टोर से आया है। आप देख सकते हैं इसका जो पैकेजिंग है वो आते आते पूरा ख़राब हो चुका है। इसका जो है ठीक तरह से ध्यान नहीं रखा गया है, तो आप देख ही सकते हैं इसको। और आपको मैं दिखा देता हूँ कुछ जो है यहाँ पे डिटेल्स लिखा हुआ है, ट्रैकिंग नंबर वगैरह। तो इसको मैं खोल के फिर आपको मैं आगे की वीडियो दिखाता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो है इसका जो पैकेजिंग है पूरा ख़राब हो चुका है यहाँ से। तो ये जो है ठीक तरह से लाया नहीं गया है, इसको एकदम ही ख़राब तरीके से लाया गया है। बल्कि ये दिया है जो है एयर कुशन दिया है, लेकिन जो है इसका जो है पैकेजिंग पूरा डैमेज हो चुका है। आप देख ही सकते हो, ओरिजिनल जो पैकेज है वो भी डैमेज हो चुका है, क्योंकि यहाँ पे जो है डैमेज हो चुका है। अंदर का माल कैसा होगा मैं आपको इसको खोल के भी दिखा देता हूँ। आपको मैं दिखाता हूँ कि कैसा है ये वाला। तो इसको भी हम खोल के देखते हैं। तो चलिए इसको भी हम खोल लेते हैं। उसके पहले जो है हमारा कैमरा थोड़ा सेटअप कर लेते हैं हम। चलिए दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पे सिर्फ MI VR Play 2 लिखा हुआ है हर तरफ से, और इस तरफ से MI का ब्रांडिंग दिया हुआ है। यहाँ पे देख सकते हैं MI VR Play 2 यहाँ पे जो है। और बॉक्स जो है एक साइड से पूरा डैमेज हो चुका है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे जो है कुछ स्पेसिफिकेशन दिया गया है, तो आप इसको पढ़ सकते हैं। जो है मोबाइल जो वीडियो को पॉज करके आप इसको पढ़ सकते हैं। मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, आप देख के पढ़ सकते हैं यहाँ पे। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना लेते हुए आगे की वीडियो जो है स्टार्ट करते हैं। हमने खोल लिया है, तो दिखा देते हैं आपको VR Play 2। दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पे VR Play 2 आ गया है हमारा। तो कैसा है आपको दिखा देते हैं। पहले तो इसको हम इस तरफ से देख लेते हैं क्या क्या है इसमें। पहले VR को इसको उठा लेते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे, इसको हम थोड़ी बाद में दिखाते हैं आपको। इसके साथ ज़्यादा कुछ नहीं आता है। एक जो है आपके सर पे लगाने के लिए एक स्ट्रैप आता है, तो यही है। इसको हम खोल के दिखा देते हैं आपको। जो है इस तरफ से लगता है, वो जो है आप देख ही सकते हैं यहाँ पे। तो इसको साइड पे रखते हैं, और कुछ नहीं है इसमें। और जो है शुक्र है कि आपको जो है पैकेज डैमेज हुआ है, लेकिन जो VR है वो डैमेज नहीं हुआ है दोस्तों। तो ये जो है हमारा ओरिजिनल जो VR है, आप देख ही सकते हैं इसको। तो दोस्तों, इस तरफ से मैं आपको दिखा रहा हूँ, आप देख सकते हैं इस तरफ से। दोस्तों, अच्छी बात क्या है कि जो है ग्लास के ऊपर जो है इसका जो ग्लास है अंदर, उसके ऊपर जो है एक प्रोटेक्शन दिया हुआ है। तो इसको हम निकालने के बाद हम देख सकते हैं। तो ऐसे हमको निकालना पड़ेगा इसको, और उसके बाद हम देख सकते हैं इसको। तो दोस्तों, इस तरफ का हम निकालते नहीं हैं, अभी बाद में निकालेंगे।
और दूसरी तरफ आपको दिखा देते हैं यहाँ पे क्या आता है। तो दोस्तों यहाँ पे बहुत ही टाइट है ये, आपकी मोबाइल अगर लगाते हैं उसके बाद ना गिरे इसलिए इसको दिया है इतना टाइट। तो इसको हम निकाल लेते हैं। इस पे क्या है, तो इस पे एक आपको एक गाइड मिल जाता है। यहाँ पे कुछ और नहीं लिखा हुआ है और दूसरी तरफ ज़्यादा कुछ नहीं है। यहाँ पे जो है मैंने इसको ख़रीदने से पहले कुछ दिखा था कि यहाँ पे एक VR कोड आता है। तो हाँ, यहाँ पे VR कोड है। तो दोस्तों यहाँ पे जो है इसके सहारे हम एक ऐप डाउनलोड कर सकते हैं जो कि चाइनीज़ में लिखा हुआ होगा। तो उसको डाउनलोड करें या ना करें आपको समझ में कुछ नहीं आने वाला, सिर्फ आप सामने जो वीडियो देखेंगे उसको प्ले करके देख सकते हैं। तो इसको भी हम साइड में रखते हैं दोस्तों। उसके बाद आपको VR दिखा देते हैं। यहाँ पे जो है आप इसको मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ। ज़्यादा कुछ नहीं है इसके अंदर। आपको यहाँ पे एक रबर मिल जाता है जो आपका ग्रिप देगा आपका फ़ोन को, और यहाँ पे जो इसका ग्लास देख सकते हैं इस तरफ से, और ज़्यादा खोलेगा नहीं ऐसे। और ये जो है आपका मैग्नेटिक बटन है, आप इसके सहारे जो आपका जो वीडियो प्ले, पॉज और नेक्स्ट वगैरह कर सकते हैं, यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों एक चीज़ मुझे देखने को मिला है कि इस तरफ से जो है ये पूरा सेट हुआ है, लेकिन इस तरफ से जो है थोड़ा वो निकल गया है। आप देख ही सकते हैं यहाँ पे ये जो है निकल गया है और इस तरफ से पूरा सेट हुआ है। तो इसको दबा के लगाने की कोशिश करता हूँ। जी हाँ, यहाँ पे जो है गम लगा के यहाँ पे चिपकाया हुआ है। तो ठीक है, कोई बात नहीं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं पूरा का पूरा VR ऐसा ही है। तो दोस्तों इसका जो एक्सपीरियंस है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कुछ दिन यूज़ करने के बाद। तो तब तक वेट कर लीजिएगा थोड़ा, और इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।